दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने व्हाट्सएप में ट्रेन की लाइव स्टेटस कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों दिल्ली में काफ़ी ट्रेन लेट हो रही है, इसलिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है और वहाँ के किसी ने एक व्हाट्सएप में ग्रुप निकाला है। तो आपका उस ग्रुप का फ़ोन नंबर आपको व्हाट्सएप में सेव करना होगा, उस पर मैसेज करना होगा, आपके ट्रेन का जो नंबर है उसको आपको मैसेज करना होगा। उसके बाद 5-10 सेकंड में आपको मैसेज आ जाएगा। तो दोस्तों पहले आपको डबल टिक लगेगा, इसके अंदर पहुंच गया है, ब्लू होगा तो समझ लीजिए वो देख लेंगे। उसके बाद 5-10 सेकंड के अंदर आपको मैसेज आ जाएगा, आपको आते रहेगा कि कहाँ ट्रेन पहुंची, कहाँ है। तो दोस्तों आज इसी के बारे में बात करेंगे कि कौन इस ग्रुप को निकाला है और इसे कैसे यूज़ करना है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी फास्ट। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि लिखा हुआ है ट्रेनों का लाइव स्टेटस मिलेगा व्हाट्सएप पर घर बैठे जाने स्थिति। तो दोस्तों यहाँ देखिए, चलिए हम लोग पढ़ते हैं कि कैसे इसको यूज़ करना है और कौन इस ग्रुप को निकाला है। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है नई दिल्ली, ट्रेन लेट होने के कारण यात्रियों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और इस देरी की वजह से स्टेशन पर भीड़ भाड़ भी हो जाती है, लेकिन अब आप घर बैठे ट्रेन के स्टेटस की जानकारी हासिल कर सकते हैं। ट्रेनों का रनिंग स्टेटस पता चल जाए तो आपको रेलवे स्टेशन पहुंचने की जल्दबाजी नहीं होगी। रेलवे आपको लाइव स्टेटस उपलब्ध कराता है, वो भी आपके व्हाट्सएप पर। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके व्हाट्सएप पर लाइव स्टेटस एकदम लाइव, यानी आपको अब रेलवे के पूछताछ नंबर 139 पर फ़ोन करने की या फिर इंटरनेट से पीएनआर के जरिए जानकारी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको ट्रेन के डिपार्चर से लेकर उसके स्टेशन के बारे में भी जानकारी व्हाट्सएप के जरिए मिल जाएगी। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ट्रेन लाइव स्टेटस जानने के लिए आपको अपने मोबाइल में 7349389104 नंबर को सेव करना होगा। इसके बाद आप किसी भी ट्रेन का नंबर इस नंबर पर सेंड कर उसके बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। आपको ट्रेन की अपडेट स्थिति इस नंबर से मिल जाएगी। 10 सेकंड में आपको आपकी ट्रेन का लाइव स्टेटस उसी ग्रुप में मिल जाएगा। इस तरीके को अपनाकर आप महसूस करेंगे कि पहले से काफ़ी आसान हो गया है ट्रेन का स्टेटस जानना। पश्चिम रेलवे के वरिष्ठ डिविजनल कमर्शियल मैनेजर आरती सिंह परीर ने कहा, आम यात्रियों को ट्रेनों की स्थिति के बारे में अपडेट के लिए रेलवे ने इस नंबर को लॉन्च किया है। हमारा प्रयास यात्रियों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करना है। यह यात्रियों के लिए एक बहुत उपयोगी सुविधा है और उन्होंने इसकी सराहना की है। आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपका मैसेज सर्वर पर तब तक नहीं पहुंचेगा जब तक डबल टिक ना हो जाए। जब तक डबल टिक ना हो जाए। कभी भी सर्वर पर ज़्यादा ट्रैफिक होने से ऐसा हो सकता है। इस नंबर पर मैसेज करने पर डबल टिक आ जाए तो समझ जाएं कि मैसेज रेलवे सर्वर तक पहुंच गया है। डबल टिक ब्लू हो जाए तो समझ जाएं कि रेलवे सर्वर ने मैसेज को रीड कर लिया है। इसका मतलब है कि अब जवाब आने ही वाला है। ब्लू टिक आने के बाद ही व्हाट्सएप पर रिवर्ट आता है। कोई सर्वर प्रॉब्लम ना होने पर आमतौर पर 10 सेकंड में रिवर्ट आ ही जाता है। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, तो दोस्तों मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ पे जाकर पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और कमेंट में ज़रूर कुछ लिखिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स।